हाँ माँ। इतनी गर्मी में किसी को सर्दी होती है, मुझे हो गई इधर। एक काम करता हूँ, आपको वहीं पे मिलता हूँ। ओके। किसका फोन था? अरे माँ, ऑफिस से फोन था। अदरक डाला? हाँ माँ, डाला। माँ, आपको कितनी सर्दी हो गई है, ख्याल रखा करो अपना। ये लो चाय पियो। ऐसे कौन से अर्जेंट काम थी जिसलिए तुम इतनी बारिश में भाग गई थी? अरे अंधी, रुको। मुझे तुमसे कुछ बात करनी थी। पॉइंट पे आओ, पॉइंट पे से एकता। मुझसे बात करनी है, मतलब जरूर कोई काम होगा मुझसे। I'm sorry। हाँ, मैं बहुत थक गई हूँ कॉल्स कर करके। कहाँ थी तुम अब तक? बस ऐसे ही कुछ फाइल चेक कर रही थी, नेट पे कांटेक्ट बना। लेकिन बेस्ट फ्रेंड तो मैं रहूँ क्या? बहुत सिली, तुम्हारी जगह कोई नहीं ले सकता। और रणधीर, उसे आज तक फिल्म ही तो बनाया है, फ्रेंड की नजर से कभी देखा ही नहीं। हेलो मिस्टर अग्रवाल। Hi, who's this? This is Maya Raichan, the Dean of FITE. How are you doing? Oh, Miss Maya. How are you? नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। इन्वेस्टमेंट काफी बड़ा है ना, इसलिए मैंने सोचा कि डोंट वरी मिस्टर अग्रवाल, मुझे मेरे स्टूडेंट्स पे पूरा भरोसा है। I give them complete freedom and liberty. हाँ संयुक्ता, क्या बात है। मुझे तो लगा था ये जरूर कुछ गड़बड़ करेगा, पर ग्रेट यार, मिल गई मैम का परमिशन। समझू, अब बस हमें अपना बेस्ट एफर्ट देके परफेक्ट प्रोटोटाइप बनाना है। अब देखिए टिम कैसे नहीं देती। जो है उसे एक्सेप्ट कर लेते हैं ना। ड्रीम ड्रीम नहीं है तो ना सही, हम क्या कर सकते हैं? क्या? सियू, तुम ठीक हो? कहाँ कौस्तुकी, पता है ना कल कितनी बारिश हो रही थी, कितनी भीग गई मैं। सुबह से नाक शार की तरह बह रहा है। इतनी एम्बैरेस्ड रहती हूँ कि कहीं कोई देख ना ले। तुम लोगों को बचाने के लिए अब कोई ड्रीम टीम तो रही नहीं, सिर्फ मार्क्स ही बचा सकते हैं। संयुक्ता, तुम्हें डॉक्टर ने रेस्ट करने के लिए कहा है ना, तुम प्लीज अपने रूम में जाओ और मेडिसिन टाइम से ले लेना। चलो आओ। ओहो, ये तो सो रही है। मैं तो इसी से मिलने आया था, उठेगी तो बता देना। रुको। क्या हुआ ज़ारा? मैंने तुम्हें बताया था कि मुझे फूलों से सख्त एलर्जी है। ओहो, ये तो मैं बिल्कुल भूल ही गया। अब मैं भी फेंक, लाओ मैं ठीक कर दूं। मुझे तो जहर लग रहा। झूठ बोलती है हमेशा, गेम खेलती रहती है। I'm so sorry किट्टू, मुझे नहीं पता था शत और कुणाल ने ये सब किया। किट्टू, किट्टू चलो यहाँ से, बहुत ठंड हो गई। मैंने कहा ना, मुझे नहीं चाहिए तुम्हारा खून, रहने दो। इतनी केयर करने की जरूरत नहीं है, प्रेग्नेंट तो नहीं हूँ।
चेंज कर लो किटू। नहीं, श्रद्धा दीदी का कमरा। किटू, आई एम सॉरी किटू, जो भी हुआ उसे प्लीज भूल जा। मैं बहुत शर्मिंदा हूं किटू, प्लीज मुझे माफ कर दो। मैं सिर्फ कहने के लिए नहीं कह रहा किटू। सॉरी। इट्स ओके आनंद, थोड़ा टाइम लेते एक दूसरे को। मैं क्या चाहती हूँ कभी समझ पाया हो तुम? प्लीज किटू, मैंने कहा ना आई एम सॉरी, इसी वॉशरूम में चेंज कर लो ना, इतना भी क्या।